डीजे अमन जी। तुम्हारी साजिशें वही गलती कर रही हैं जो तुम्हारा घमंड पहले कर चुका है। तुम्हें लगता है कि तुम जितने होशियार हो उससे ज्यादा मैं बेखबर हूं। अरे मैं वो बाज हूं जो शिकार पर नजर रखता है और सही वक्त पर वार करता है। अब खेल खत्म और कहानी मेरी जीत से शुरू। हम हैं डीजे AKR म्यूजिक, किंग ऑफ दुबरा चौराहा, मंझनपुर कौशाम्बी वाले, ऑपरेटर बउआ राजपूत एवं अंकित भाई। तुमने जो चाल चली है वो तुम्हारे पतन की शुरुआत है। मैं वो तूफान हूं जो आने से पहले खामोश रहता है और आने के बाद सब कुछ उड़ा देता है। तुम्हें मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है, लेकिन जल्दी ही होगा, और जब होगा तब पछताने का वक्त भी नहीं बचेगा। हम हैं डीजे AKR म्यूजिक, किंग ऑफ दुबरा चौराहा, मंझनपुर कौशाम्बी वाले, ऑपरेटर बउआ राजपूत एवं अंकित भाई। तुमने सोचा कि तुम मुझे हराकर अपनी जीत का परचम लहराओगे। भूल गए कि परचम हमेशा उसी का लहराता है जो खुद पर भरोसा करता है। मैं वक्त का इंतजार नहीं करता, वक्त मेरा इंतजार करता है। अब देखो मैं कैसे तुम्हारे ख्वाबों को मिट्टी में मिला देता हूं।